दोस्तों WIF गोल्ड वेदर चैनल में आपका स्वागत है। बात करेंगे इस वीडियो में अगले 10 से 15 दिनों में हमारे देश भर में, या वो उत्तर भारत हो, या वो मध्य भारत हो, या वो पूर्वी भारत हो, या वो दक्षिण भारत हो, या वो पश्चिमी भारत हो, इन क्षेत्रों में कहाँ पर कैसा रहने वाला है मौसम का अनुमान, कहाँ पर होगी वर्षा, कहाँ पर रहेगा मौसम साफ, कहाँ पर रहेगा तूफान का साया, और कहाँ पर कौन से मौसमी सिस्टम बनने वाले हैं जिससे हमारा देश प्रभावित होने वाला है। इसी के बारे में इस वीडियो में हम बात करेंगे। ये सिर्फ इंट्रो वीडियो है और आपको आगे हम सभी एनिमेशन के द्वारा दर्शाने